प्यारा स्क्रिप्ट किया। एक्चुअली इंस्टाग्राम पर मैंने पोल क्रिएट किया था और मुझे काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी आफ्टर माई बर्थडे कि जो मेरी ड्रेस थी बर्थडे ड्रेस वो मैंने कहाँ से बोरो की थी। एक्चुअली मैंने कहीं से भी बाय नहीं की थी, वो जो ड्रेस थी मेरी वो सेल्फ डिज़ाइन थी। मेरे पास ऐसे आई थिंक 4 ड्रेसेस हैं जो मैंने खुद ही डिज़ाइन की हैं। तो जब मैंने सबको बताया तो सबने मुझे कहा था कि प्यारा एक वीडियो ज़रूर करना जो आपकी सेल्फ डिज़ाइन ड्रेसेस पर हो, इधर सूट या फिर कोई कुर्ती। तो मैं आज वो 4 ड्रेसेस की डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँगी जो वो खुद मैंने सेल्फ डिज़ाइन की हैं, और अगर आपको अच्छी लगती है तो आप उनको सेल्फ डिज़ाइन करा सकते हैं। और प्लीज़ मेरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और डू सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड शेयर दिस वीडियो विद योर लव्ड वन। थैंक यू। अब हम हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, दिस विल बी माय फर्स्ट ड्रेस विच इज़ सेल्फ डिज़ाइन बाय मी। एक्चुअली इसमें इतना ज़्यादा फ्रिल है, इस ड्रेस को बनाने में मुझे अप्रॉक्सीमेट 8 मीटर क्लोथ्स लगा था। एंड इट हैज़ दीज टेजल स्लीव्स एंड इट हैज़ 1 2 3 4 5 each tassels on its sleeves and this is my favorite। and यही थी मेरी ड्रेस जो मैंने बर्थडे पे पहनी थी। it has this V-neck sweetheart kind of neck and as well इसकी बैक बहुत ज़्यादा अच्छी है। बैक भी इसकी वी शेप में है, 2 टेजल्स। और ये ड्रेस मेरी फेवरेट है। आप देख सकते हैं इसका फ्रिल्स कितने हैं। सो सेकेंड इज दिस सूट। एक्चुअली ये पेंगुइन पैंट्स है, नॉट बिकॉज इट इज़ वाइट इन कलर बट ये जो इसकी पैंट्स है इसकी जो शेप है ये ऐसी है नीचे से जैसे पेंगुइन के फीट्स होते हैं। प्लस इट हैज़ 1 सिंगल टोरी इन द बैक और शॉर्ट कुर्ती है, साथ में ये टेजल स्लीव्स है। टेजल स्लीव्स इसलिए रिपीट हुई है क्योंकि एक्चुअली इसका जो फैब्रिक है वो काफ़ी मोटा था स्लीव्स पे। तो जब मैंने टेजल स्लीव्स सिलवाई थी तो मुझे वो मज़ा नहीं आया। तो आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि अगर आप मतलब आपका फैब्रिक थोड़ा हैवी है तो उसमें आप ऐसे टेजल वाली स्लीव्स ना करवाएं। सो दिस इज़ माई सेकेंड। Third, I have this suit. It comes with secret pants with this zigzag pattern और इसका जो फैब्रिक है वो ब्रॉकेट का है। प्लेन ब्रॉकेट इज माई अपर एंड दिस प्रिंटेड ब्लू ब्रॉकेट कॉर्बेट ब्लू इज माई बॉटम। और ये जो zigzag पैटर्न है ये सेम इसकी पैंट्स के बॉटम पर भी है और ये एंकल लेंथ पैंट है। एंड दिस इज हाउ इट लुक्स। सो this is the third suit which is self-designed by me with a single tory and a cute shape of neck design. I just love this suit very much और इसका पिंक दुपट्टा के साथ टाई कीजिए तो it looks very pretty। और सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगती है इसकी पैंट्स की साइड में, यहाँ पर पैंट्स में इसकी जिप और बटन भी है एंड it has pocket as well, so it looks so classy। Fourth, I have this anarkali plazo suit. It is in peach color with the fabric lazy breezy cotton basically। तो अगर आप lazy breezy cotton लेते हो तो आपको नीड नहीं है कि आप इसके नीचे ऐसे कोई अस्तर लगवाओ। मेरे से गलती हो गई कि मैंने लगवा दिया था तो मुझे समझ में बहुत चुभता है। तो अगर आप ये फैब्रिक ले लो lazy breezy cotton तो आपको कोई नीड नहीं है कि आप किसी भी तरीके के इसके नीचे अस्तर लगवाओ। It has double ruffle sleeves with a detailing of gota patti in it and it has very fabulous round back as you can see, and also it has detailing of gota patti on the corners of the neck। so अगर आप देखोगे तो that is back and this is my favorite suit and this is the fourth suit which is designed by me। so अगर आपको इसमें से कोई भी अगर सूट या फिर ड्रेस अच्छी लगी हो जो मैंने डिज़ाइन की है तो आप भी ज़रूर डिज़ाइन कर सकते हैं अपने लिए। और प्लस अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।